मेरे चैनल पर। तो आज मैं बताऊंगा कि गर्मियों की सीज़न पर या रेनी सीज़न पर आप घर में जो बीन्स होते हैं आप उगाए होते हैं उसको केयर कैसे करें। तो बिना किसी तरीके चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसे कि मैंने बताया कि आज मैं बताऊंगा कि आप बीन्स को समर सीज़न या रेनी सीज़न में कैसे केयर करें। तो पहले मैं बताऊंगा समर सीज़न के बारे में। तो समर सीज़न में बीन्स के पत्ते जो हैं बर्न हो जाते हैं, तो उसको आप कैसे बचाएं। उसको शेडी एरिया में रखें जहां बहुत धूप ना आते हो, कड़क धूप ना आता हो, तो वो उसका जो पत्ते हैं वो बर्न नहीं होंगे और अच्छे से आप उनको बढ़ा सकते हैं। और बीन्स को आप गर्मियों के दिनों में बहुत पानी दिया करें, तो इसके पत्ते जो हैं बर्न नहीं होते, ये मुरझा नहीं जाता और अच्छे से आपको फल देगा। तो पेस्ट जो है गर्मियों के सीज़न में तो इनको कुछ प्रॉब्लम नहीं करते। तो ये मेरा एक पौधा है और एक पौधा आपको दिखाता हूँ, और एक यहाँ पर है, ये थोड़ा उससे बड़ा है, बहुत बड़ा है। तो मिट्टी की बात करें तो हम इनको कंपोस्ट या गोबर खाद दे सकते हैं। इनको गोबर खाद और कंपोस्ट अच्छा लगता है, इसलिए मैंने भी यही मिट्टी यूज़ की है, आप देख सकते हैं। और आप चाहें तो आप रेत की मिट्टी भी यूज़ कर सकते हैं, जिसको बालू मिट्टी कहते हैं। ये देखिए, मैंने इसमें रेत मिक्सर कर दी है। ये मिट्टी आप देख सकते हैं रेतीला है, ये देखिए। तो बारिश के दिनों में बहुत कीड़े आ जाते हैं, तो कीड़ों को भगाने के लिए आप नीम ऑयल या कोई भी पेस्टिसाइड स्प्रे कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने बीन्स के प्लांट को केयर कर सकते हैं बारिश या समर सीज़न के दिनों में। और एक बात, आप बारिश के दिनों में ख्याल रखें कि फुल धूप में रखें बीन्स के प्लांट को, नहीं तो उसको फंगस लग जाता है और बीन्स के प्लांट मर जाते हैं और अच्छे फूट नहीं दे सकते। और एंड्स भी बीन्स में कभी कभी छेद कर लेते हैं, उनको भी रोकने के लिए बहुत सारा पानी देते रहें तो वो नहीं आएंगे। इस तरीके से आप अपने बीन्स प्लांट को केयर से कर सकते हैं। और अगली बार मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।